Okay, now we are moving towards chapter number 9, which is talking about investor services. So, aaj hum log baat karne wale hain investor services ki. So, keep watching and keep understanding the basic things about investor services. So, now this is the topic. Okay. So now we are moving towards investor services. So now we are talking towards investor services, chapter number 9. We'll be discovering today new fund offer process. What is the new fund offer process? NFO pricing, investment plans, allotment of mutual funds, content and periodicity, mutual fund investor. You can just type in the chat box in case you are having any query. Application form, financial transactions, cutoff timing, KYC requirement, different types of systematic transactions, process of non-financial transactions, change in status of investor category, investor transaction. So it's all about today. What we are doing is investor services only. So pure investor ko as an investor, aap log sabhi yahan pe investor hai, usko kya services milti hai? Now let's talk about the very basic thing. The first thing here is new fund offer. So पहली टाइम जब मार्केट में एक एएमसी कोई फंड इंट्रोड्यूस करती है एंड इट इज अवेलेबल फॉर द सब्सक्रिप्शन दैट्स कॉल्ड न्यू फंड ऑफर और जब वो मार्केट में लिस्ट हो जाता है दैट इज ऑलरेडी अवेलेबल ऑन बीएससी एंड एनएससी दैट इज नाउ अवेलेबल ऑन द सेकेंडरी मार्केट सो इट इज बेसिकली अ न्यू फंड ऑफर जैसे पब्लिक ऑफर होता है आईपीओ आता है सिमिलर टू आईपीओ दिस इज एनएफओ आईपीओ इज इनिशियल पब्लिक ऑफर जब वो सेकेंडरी मार्केट में ट्रेड होने से पहले And then it gets listed on the BSE and NSE. Similarly, यहाँ पे क्या होता है म्यूचुअल फंड एक AMC कोई भी नया फंड लेके आती है फॉर एग्जाम्पल आई शो यू राइट नाउ इफ यू लुक एट ऑल दीज लेट्स चेक द लेटेस्ट NFO. So this is the latest NFO 4 दिन पहले आया है ये ICICI Prudential Nasdaq 100 index fund. So NFO के definition जैसे मैंने आपको बताया it is the first time subscription availability. It is the first time subscription offer for a new scheme that has been launched by asset management company. तो अभी ये जैसे ये आया है this is ICICI Prudential Nasdaq 100 index fund. So it is an overseas fund. अगर आप देखें तो ये overseas fund है इसमें ये बता रहे हैं कि आपको इन्वेस्ट करना चाहिए नहीं करना चाहिए नैसडेक 100 नाउ इट इज ऑल अबाउट दिस नाउ दीज आर द डिटेल्स सो इट इज बेसिकली इन्वेस्टिंग इन ब्लू चिप इक्विटी पर्टिकुलरली नैसडेक सो यूएस बेस्ड नैसडेक 100 इंडेक्स हैव बीन हैंडसम रिटर्न्स ओवर पास्ट 5 to 10 इयर्स सो दिस इज कॉल्ड एन एनएफओ So first time offer. So units in mutual fund scheme are offered to investors for the first time through a new fund offer. AMC decides the scheme to take on for the market. This is decided on the basis from inputs from the chief investment officer CIO and also the inputs from chief marketing officer with investment objective. So investment objective, हम लोगों ने जैसे पहले discuss किया है, AMC prepare करेगी scheme information document. Scheme information document में आपका SID, SIM And then you have key information memorandum, and then you have SAI and all those things. This needs to be approved by आपका जो SID है, scheme information document. ये approved होगा आपके trustees से and board of directors of the AMC. Document SEBI के पास जाएंगे, SEBI observation देगी, AMC decide करेगी suitable timeline for the issue. AMC इसको फिर launch करेगी, launch करने से पहले different newspapers में advertise करेगी. AMC will hold events for intermediaries and press conferences. Scheme documents application form are distributed to the market through intermediaries. Okay, so this is all about NFO. The process pura ka pura. Now, teen cheeze badi important hai hamare NFO ke dates mein ek NFO open date, NFO close date and scheme reopening date. To dekhiye open date kya hota hai? NFO kis din khul raha hai? Jaise abhi hum logon ne yahan pe ek NFO humne dekha ICICI Prudential ka latest. इसमें हमारी तीन डेट्स मैसेज होती हैं ओके लेट्स से हम लोग यही देख लेते हैं 12 दिन पहले जो आया है
So Motilal Oswal announced the launch of 5-year GSEC fund. So 5-year government securities fund. Okay, asset is mein, AUM is mein itna rahega, assets under management, almost like this. Then you have the dates, minimum price, and then you will have, okay, the dates, they have not mentioned the dates. These are the dates. NFO will open on September 24, 2021. So because it is past, to ho chuka hai. NFO kis din open hoga, kis din close hoga. Ye pura clearly mentioned hota hai aapke newspaper, website and all those places. Now, second part of the story. Second part of the story is this. Now, close date aa gayi, scheme reopening date. अभी रीओपन कब होगा? अभी एनएफओ पे तो एनएफओ में क्या होता है, एनएफओ में एनएफओ के रेट मिल जाते हैं, मान ले 10 रुपए की यूनिट है, अब रीपर्चेस के लिए कब अवेलेबल होगा वो भी लिखा जाता है. दिस इज द डेट फ्रॉम विच इन्वेस्टर्स कैन ऑफर देयर यूनिट्स फॉर रीपर्चेस. अभी आपने जैसे एनएफओ, ये लेट्स से आज एनएफओ ओपन अप हुआ है 5 अक्टूबर को और 15 अक्टूबर को क्लोज हो रहा है, 15th ऑफ अक्टूबर. ना रीओपन कब होगा? मे बी जब मार्केट में लिस्ट हो गया, मार्केट में 5+ डेज के अलावा या आसपास जैसे लिस्ट होता है, maybe it will be available for repurchase from 1st of November, something like that. So वो हमें declare करना पड़ता है. SEBI की guideline में NFOs other than ELSS can remain open for 15 days maximum. ELSS को छोड़ के जो NFO है 15 दिन तक open रहेंगे, यानी कि 5 से लेके 20 तारीख तक. Allotment of the units or the refund of money, the case में should be done within 5 days. यहाँ पे हम लोग 5 days के अंदर जो भी refund है सब कुछ cover up होगा. Like so now new fund offer, ongoing pricing offer for subscription. NFO is the price per unit that investors have to pay during the investment period. Just hold on. Okay, now I'm back. So new fund offer, NFO price is the price per unit that the investor has to pay during NFO. So ye jo main aapko bol raha hu 10 rupees or something, whatever it is, NFO price jo bhi rahega aapki unit ka, wo during the NFO period hi rahega. Uske baad jab wo ek bar list ho jayega, to agar maan lete hain unit jo cost hai 10 rupees 25 paisa, so then it will be available for repurchase or redemption at the NAV, जो डेली की डिक्लेयर्ड एनएवी होती है. नाउ इन्वेस्टमेंट प्लान्स, डायरेक्ट एंड रेगुलर प्लान्स. सो नाउ चैप्टर 6 डिस्कवर्ड अबाउट, हम लोगों ने एएमसी के बारे में, डिस्ट्रीब्यूटर के बारे में बात करी थी हम लोगों ने. द इन्वेस्टर्स मे नॉट बी, अब जो डायरेक्ट प्लान है वहां पे क्या होता है, वहां पे डिस्ट्रीब्यूटर नहीं आ रहे थे, यानी कि डिस्ट्रीब्यूटर की कमीशन नहीं बनेगी. सो ईच म्यूचुअल फंड हैज टू ऑफर टू प्लान्स टू द इन्वेस्टर, रेगुलर प्लान एंड डायरेक्ट प्लान, बोथ दीस हैव डिफरेंट टोटल एक्सपेंस. नाउ द डायरेक्ट प्लान हैज लोअर एक्सपेंस रेशियो including distribution expenses, commission, and no commission shall be paid from such plans. Such TER is different in both the cases. Now it must be clearly understood that direct plan is only for those investors who purchase unit directly from the fund, and same is not available for investors through the route of distributor. So hum log jo aap mutual fund distributor ban rahe hain, to aapke through agar koi ja raha hai to non direct plan mein jayega, direct plan mein agar koi ja raha hai to usko aur aapko koi commission nahi milegi. और डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू गया है तो किसमें जाना होगा, रेगुलर प्लान. जस्ट टाइप इन इफ यू आर विद मी, विच प्लान, अगर डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू जाना है तो कौन से प्लान के थ्रू जाना है, रेगुलर प्लान की डायरेक्ट प्लान, जस्ट लेट मी नो. अगर आपके थ्रू कोई इन्वेस्ट कर रहा है तो वो रेगुलर प्लान के थ्रू जाएगा कि डायरेक्ट प्लान. रेगुलर प्लान, राइट, थैंक यू. So now income distribution cum withdrawal dividend. So payout. तो यहाँ पे क्या है, income distribution cum withdrawal payout. अब यहाँ पे ये एक plan है जहां पे आप dividend payout हो रहा है, आपको income distribute हो रही है और आपका withdrawal option तो है ही आपका, तो यानी कि आपको dividend payout हो रहा है. Income distribution cum withdrawal dividend reinvestment, और ये आपका जो dividend है वो reinvest हो रहा है. तीसरा है option आपका growth option. Got it? मैं आपको क्लियर कर दूं, तीन तरीके का ऑप्शन है. एक ऑप्शन है जिसमें आपका डिविडेंड वापस आ जाएगा, दिस इज ऑप्शन नंबर वन. विड्रॉल तो सब जगह अवेलेबल है, कैपिटल विड्रॉल, तो वो कैपिटल विड्रॉल तो कॉमन है,
सेकंड ऑप्शन है जहां पे डिविडेंड आपका री इन्वेस्ट हो रहा है, यानी कि वापस आपने मान लेते हैं आपको 25% डिविडेंड मिला है 10 रुपए की एनएफओ यूनिट पे या जिस पे भी, वो आपका दोबारा री इन्वेस्ट हो रहा है, दैट इज अनदर ऑप्शन। थर्ड ऑप्शन इज ग्रोथ ऑप्शन। सो ग्रोथ ऑप्शन में क्या होगा, सभी चीज इंक्लूड हो जाएंगे, लेट सी हाउ इट इज एंड डिफरेंट। इन एन इनकम डिस्ट्रीब्यूशन कम विड्रॉल प्लान डिविडेंड पे आउट, जहां पे डिविडेंड पे आउट हो रहा है द फंड डिक्लेयर्ड अ डिविडेंड फ्रॉम टाइम टू टाइम, सम स्कीम्स लिक्विड एंड डेट विद अ वेरी शॉर्ट टर्म इवन डिक्लेयर अ डिविडेंड डेली। तो जो शॉर्ट टर्म स्कीम्स है वहां पे डिविडेंड डेली तक भी आता है सब्जेक्ट टू अवेलेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट्स। सो द रिड्यूस्ड एनएवी आफ्टर डिविडेंड पे आउट इज कॉल्ड एक्स डिविडेंड एनएवी। अब जो एनएवी है वो एक्स डिविडेंड एनएवी होती है, एक्स डिविडेंड क्या हुआ यानी कि डिविडेंड देने से पहले, लेकिन यहाँ पे क्या होगी रिड्यूस्ड एनएवी, ठीक है, एक्स डिविडेंड एनएवी आफ्टर। अब यहाँ पे डिविडेंड पे आउट हम लोग कर चुके हैं इज कॉल्ड एक्स डिविडेंड पोस्ट आफ्टर अ डिविडेंड इज अनाउंस्ड एंड अंटिल इट इज पेड आउट। अब डिविडेंड हमने डिविडेंड देने से हम वो आप ये कहेंगे कि सर ये बात की बात हो रही है, आप एक्स डिविडेंड पहले बोल रहे हैं। यहाँ पे पहले का मतलब इतना है, ऐसा समझ लीजिए कि सैलरी आपकी 31 तारीख को ड्यू हो गई, आएगी 7 या 8 तारीख में, बट ड्यू तो हो गई ना, बट पे आउट से पहले की जितनी भी डेट है वो आपकी क्या है एक्स सैलरी डेट है। पोस्ट सैलरी डेट क्या है आपकी 6 तारीख या 8 तारीख जो अपनी आपकी कंपनी ने डिसाइड करी है। उसी तरीके से जो एक्स डिविडेंड है वो डिविडेंड पे आउट रिड्यूस एनएवी कितनी होगी, डिविडेंड पे आउट क्या होगा, ठीक है, लेकिन अभी पे आउट नहीं हुआ है। नाउ आफ्टर डिविडेंड इज अनाउंस्ड अंटिल इट इज पे आउट इट इज कॉल्ड एज कम डिविडेंड, यानी कि डिविडेंड के साथ जब तक डिविडेंड आपने पे नहीं किया दैट इज कॉल्ड कम डिविडेंड। नाउ इन एन इनकम डिस्ट्रीब्यूशन कम विड्रॉल प्लान द इन्वेस्टर रिसीव्स डिविडेंड इन हिज बैंक अकाउंट, सिंपल जो मैंने आपको बोला है। डिविडेंड रिसीव्ड इन द हैंड ऑफ इन्वेस्टर विल बी टैक्स्ड इन द हैंड्स ऑफ द इन्वेस्टर, जिसके बारे में हम लोग पहले बात कर चुके हैं। नाउ इन इनकम डिस्ट्रीब्यूशन कम विड्रॉल प्लान डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट, अब क्या होगा डिविडेंड आपको वापस नहीं मिलेगा, वो वापस आपको उतने की यूनिट खरीद के दे देंगे आपको। इन द केस ऑफ पे आउट ऑप्शन एनएवी डिक्लाइंस टू द एक्सटेंट ऑफ डिविडेंड, अब वहां पे जब आपका क्या होता है एनएवी कम हो जाती है क्योंकि डिविडेंड जब दे रहे हो तो एनएवी तो कम हो ही जाएगी ना, 10 रुपीज 25 पैसा है, 25 पैसे का डिविडेंड है तो एनएवी आपकी क्या होगी 10 रुपीज 25 पैसा -25 पैसा, दैट इज योर एनएवी। तो रिजल्टिंग एनएवी इज कॉल्ड एक्स डिविडेंड, like in the case of income distribution cum withdrawal dividend payout plan. However, the investor does not receive the dividend in his bank account. अब क्या होगा dividend reinvestment में invest हो जाएगा, the amount is reinvested in the same scheme and additional units are allotted to the investor. अब देख लेते हैं, thus if the dividend is 2 rupees per unit on a unit holder of 100 units, 100 unit थी, अब उसमें dividend क्या है 2 units, the dividend would amount to be 200 rupees. अब 200 rupees आपको dividend मिला है, आपको 100 यूनिट्स एक यूनिट पे 2 रुपए डिविडेंड था, सो एज्यूमिंग एक्स डिविडेंड एनएवी ऑफ स्कीम इज 20 रुपीज, एक्स डिविडेंड क्या है डिविडेंड देने से पहले आपकी जो स्कीम में वैल्यूएशन थी 20 रुपीज। नाउ 10 यूनिट्स विल बी एडेड टू द यूनिट होल्डर्स पोर्टफोलियो, अब 20 रुपए की यूनिट की एक्स डिविडेंड तो आपकी 20 यूनिट आपको एडिशनल एड करके दे दी जाएंगी। गॉट इट क्लियर, टाइप क्लियर इफ यू आर क्लियर विद दिस, यू क्लियर विद दिस टाइप क्लियर, डिविडेंड री इन्वेस्टमेंट एंड डिविडेंड विड्रॉल, if you are clear type clear, okay perfect। तो एक जगह कुछ नहीं है, बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, एक में पैसा आपके बैंक अकाउंट में आ गया, सेकंड कॉन्सेप्ट है पैसा आपका री इन्वेस्ट हो गया, आपको आपको उतने की यूनिट दे दी गई। अब तीसरा है ब्यूटीफुल ऑप्शन जिसकी मैं हमेशा बात करता हूं, डू आई स्पीक अबाउट दिस ऑलवेज, आई ऑलवेज से दैट गो फॉर ग्रोथ ऑप्शन, जस्ट टाइप इन, अगर आपको रिमेंबर करते हो तो टाइप ग्रोथ, इफ यू रिमेंबर द ग्रोथ ऑप्शन टाइप इन, यस कीप टाइपिंग इन, आई नीड रेस्पॉन्स फ्रॉम अदर्स ऑल्सो स्टूडेंट्स, एक तो अटेंडेंस इंप्रूव, कीप इंप्रूविंग द अटेंडेंस पार्ट, एंड द अदर थिंग इज be regular, that's very important. Now let's talk about growth, which I always talk about. Be responsive, see, no results, no sharing, no results. Agar aap share nahi karte na, because see, what happens when you share is, you understand. Whereas somebody is talking, you don't understand. It is just something like, it's almost like I'm dropping a cup of tea over your head. Main aapke sir ke upar chai ukhedta ja raha hun, bikhedta ja raha hun, it is almost like that. But when you say that you understood it, then it is now coming from inside out. अब वो आपके अंदर से आ रहा है। Now growth option. When I am talking about growth option, growth option में कोई dividend नहीं declare होता है।
कोई बैंक अकाउंट में पैसा नहीं मिलता है, ठीक है, देयर इज नथिंग टू री इन्वेस्ट, यहाँ पे री इन्वेस्ट भी करने के लिए कुछ नहीं है, यहाँ पे एक ब्यूटीफुल वैल्यू होती है, एनएवी वुड देयरफॉर कैप्चर द फुल वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो गेन, पूरा पोर्टफोलियो गेन मिलेगा आपको, एज इन द केस ऑफ इनकम डिस्ट्रीब्यूशन कम विड्रॉल पेआउट ऑप्शन देयर विल बी नो एक्रीशन टू द नंबर ऑफ यूनिट्स, कोई एडिशनल ऐसे यूनिट ऐसे ऐड नहीं हो रही। नाउ अक्रॉस थ्री ऑप्शन इन्वेस्टर कैन ऑल्सो रिसीव मनी बाय ऑफरिंग हिज यूनिट्स फॉर रीपर्चेज और सेलिंग द स्टॉक मार्केट, taxability would depend on the scheme type and the period of this. Now, तो यहां पे basically आपको क्या है growth option में, growth option में आपको 100% capital appreciation मिल जाता है आपका, तो आपको bank account में कोई पैसा नहीं आया, ठीक है, कोई reinvest नहीं हो रहा आपका, NAV would therefore capture the full value of portfolio gain, पूरा portfolio gain मिलेगा आपको, पूरे portfolio पे जो भी gain हो रहा है पूरा, क्योंकि देखिए यहाँ पे गेन, अब मैं आपको गेन क्यों कह रहा हूं, क्योंकि जैसे जैसे आपकी जैसे 10 रुपीज 25 पैसा एनएवी है, उसमें से डिविडेंड वाली एनएवी तो काट लेंगे ना, मान लेते हैं आपको 2 रुपए आपका डिविडेंड है, तो आपको मिलेंगे क्या 9 रुपीज 8 रुपीज 25 पैसा, आर यू गेटिंग माई पॉइंट स्टूडेंट्स, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड, आर यू गेटिंग माई पॉइंट, वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड, डिविडेंड पे आउट ऑप्शन में लेट्स से 20 रुपीज एनएवी है, डिविडेंड पे आया 2 रुपए, आपने बोला कि मुझे डिविडेंड भेज दो, आपको 2 रुपीज डिविडेंड आ गया, एनएवी क्या हुई 18 रुपीज, आपको एक्स डिविडेंड एनएवी क्या आ गई यहाँ पे 18 रुपीज, फाइनली आपको जो फाइनल रिसीव, अब आपको डिविडेंड आपकी जो एनएवी है वहां पे मार्केट में 18 रुपीज रहेगी उस ऑप्शन में, बिकॉज 2 रुपए तो आपका डिविडेंड है ना। सेकेंड ऑप्शन में क्या हुआ, 2 रुपीज एनएवी फिर माइनस की जाएगी और उतने रुपए की आपको यूनिट अलॉट कर दी जाएंगी, गॉट इट। अब यहां पे क्या हो रहा है ग्रोथ ऑप्शन में, द ग्रोथ ऑप्शन इज कोई डिविडेंड नहीं है, कोई कुछ नहीं है, लेकिन जितना भी आपको प्रॉफिट्स और सब कुछ वो आपका कैपिटल एप्रिसिएशन में जोड़ दिया जा रहा है, यानी कि अब यहां से 2 रुपए भी हमने माइनस तो नहीं करने है ना, देखो वहां दोनों केस में 2 रुपीज माइनस हो रहे हैं आपके, यानी आर यू गेटिंग माई पॉइंट, चाहे आप डिविडेंड अपने बैंक अकाउंट में ले लो, चाहे आप री इन्वेस्ट करवा लो, 2 रुपए तो आपके कट ही रहे ना 20 रुपए में से, आर यू विद मी, क्लियर, इफ दिस इज गुड टू गो टाइप जीटीजी, इफ somebody इज नॉट गेटिंग my पॉइंट यू कैन ask, anybody wants me टू री एक्सप्लेन टाइप आर, किसी को समझ नहीं आया, ओके लेट मी री एक्सप्लेन इन दिस वे, now let's say you have 20 rupees price, now 2 rupees is the dividend, so aapko dividend agar aap dividend manga rahe ho, you will be getting 2 rupees in your bank account as, this is called dividend. Now the second option is where you are saying that you give me dividend in terms of NAV, matlab mere ko units allot kar do. Now, there are 100 units. 2 rupees per unit is the dividend. So, you are having 200 rupees as your dividend. Now, NAV is 20 rupees. So, you will get additional 10 units. Now, third option is growth option. In the case of growth option, what is happening is NAV is 20 rupees. Now, whatever is being appreciated, so there is no deduction. There is no deduction. In this case also, the NAV will be, if I tell you, here also NAV will be 18 rupees. Here also it will be 18 rupees. But here the NAV is 20 rupees. Clear? If this is clear, type C or type clear. Type clear if this is clear with you. Yes, type clear. Or GTG, whatever it is. Good to go. To move ahead. Okay.
Now, let me share with you. So we have discussed dividend reinvestment, dividend, and then all other things, growth option. Now let's talk about implication. Implication of dividend option, different options. Payout option mein kya ho raha hai? Dividend received in bank account. Yes, tax lagega. Increase in number of units. No. NAV declines to the extent of dividend. 18 rupees. Dividend reinvested. No. Dividend received in bank account. No. But tax on dividend. Yes, tax lagega. Increase in number of units. Yes. NAV declines to the extent of dividend. 18 rupees. Growth option. Dividend. No. Tax available nahi hai kyunki total capital appreciation hai. Increase in number of units. No. MNEV captures the portfolio changes entirely. So here you are getting the same thing. Here you are getting, in the first case, you are getting 18 rupees NAV. 18 rupees NAV. Balki ye wale case mein to sabse kam NAV hogi. The lowest NAV you will find here is in this case. Thodi zyada milegi aapko reinvestment mein, and the maximum benefit of your portfolio you will get in the growth option, because you are not getting your dividend back. Now I'm not explaining this, because this is what is I've already explained. Now, allotments of unit to investor, NFO. Since entry load is banned, abhi entry load kyunki khatam hai, so every value is being given to the investor, just with the minus of fund management charges or anything like that. So subject to receipt of specified minimum subscription amount, full allotment is made to valid applications. Trustee reserve the right without assigning any reason there to reject any application. Aapki application reject bhi ki ja sakti hai in certain cases. In case of applicant who has quoted their demat account, units are credited within 2 working days. Demat account mein to 2 din mein. Allotment of units and dispatch of allotment advice to FPI foreign portfolio investor is subject to RBI approval. Ab koi foreign portfolio investor hai, usko RBI approval. Investors who applied in non-depository mode are entitled to receive the account statement of within 5 business days of closure of NFO period. Now, following application applying through ABSA. Okay. ABSA, ASBA is Account Services Basic Account. Okay. So, यहाँ पे क्या होता है, आपका उतना पैसा आपके अकाउंट में ब्लॉक कर दिया जाता है. जब ये NFO में भी होता है और ये आपके IPO में भी होता है, ASBA. This is account services blocked, ASBA something, account services blocked amount, something like that. So यहाँ पे उतना पैसा आपका ब्लॉक कर दिया जाता है. मान लेते हैं आपने 10,000 की यूनिट खरीदनी है, तो 10,000 रुपए आपके पहले ब्लॉक हो जाएंगे अंडर ASBA. Now then it will be done by CMS. Now ongoing offer है तो कोई चिंता ही नहीं है, वो बात थी NFO की. Now this is ongoing offer. Ongoing offer में तो जो भी current NAV है, you will apply and you will get it. The price at which units are sold to an investor as a part of an ongoing sales is open end sales, the sales price. इसमें कोई बात ही नहीं है. 12,000 रुपए आप invest कर रहे हो, unit is 12 rupees, 1000 units आपको allot हो गई, no issue, entry load है नहीं, entry load खत्म है. Rights issue. अब देखिए जैसे dividend, जैसे shares में भी right issue of shares होता है, यहाँ पे भी right issue है. The price at which the units are offered is clear at the time of investment. The investment amount divided by the rights price gives the amount of unit that the investor has bought. It may be, however, be noted that right issues, which are common for shares, are less meaningful for units of mutual fund scheme. So rights issue जैसे shares में होते हैं, यहाँ पे कोई ऐसा कोई ज़्यादा बात नहीं है. हाँ, bonus मिल सकता है. Right issue वाली बात हमारे को mutual fund में नहीं दिखती है. Bonus दिखता है. One on bonus हो सकता है, 1:1, 1:3 कुछ भी हो सकता है. Normally 1:3 जैसे आया, एक unit पे 3 unit पे 1 unit आपको मिल जाएगी. तो ये आपको एडिशनल यूनिट मिलती है. सो नाउ ऑन द अलॉटमेंट यूनिट्स आर क्रेडिटेड टू द इन्वेस्टर डीमैट अकाउंट इफ द इन्वेस्टर हैज ऑप्टेड फॉर डीमैट एज स्पेसिफाइड इन एएसबीए एप्लीकेशन फॉर्म. ओके, नाउ अकाउंट स्टेटमेंट्स फॉर इन्वेस्टमेंट. तो अकाउंट स्टेटमेंट कब कब आती है, हमने पहले भी डिस्कस किया है. एक मंथली स्टेटमेंट आएगी आपके पास. म्यूचुअल फंड यूज द स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट एवरी मंथ इफ देयर इज ट्रांजेक्शन ड्यूरिंग द मंथ. अगर आपके अकाउंट में कोई भी ट्रांजेक्शन हुई है तो म्यूचुअल फंड आपको एक मंथली स्टेटमेंट भेजेगा. फिर एक आपके पास एनुअल स्टेटमेंट होगी, वो आनी ही आनी है. म्यूचुअल फंड प्रोवाइड अकाउंट स्टेटमेंट टू यूनिट होल्डर्स हु हैव नॉट ट्रांजैक्टेड ड्यूरिंग द लास्ट 6 months प्रायर टू द डेट ऑफ जनरेशन ऑफ अकाउंट स्टेटमेंट. तो एक एनुअल स्टेटमेंट उनके पास जाएगी जिन्होंने 6 महीने में कोई ट्रांजेक्शन नहीं करी है. तो यहाँ पे क्या होगा, अकाउंट स्टेटमेंट रिफ्लेक्ट द लेटेस्ट क्लोजिंग बैलेंस एंड द वैल्यू ऑफ द यूनिट प्रायर टू द डेट ऑफ जनरेशन ऑफ अकाउंट स्टेटमेंट. द अकाउंट स्टेटमेंट इन सच केसेस में बी जनरेटेड एंड इशूड एनुअली. अल्टरनेटिवली सॉफ्ट कॉपी ऑफ स्टेटमेंट इज सेंड टू इन्वेस्टर रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस. नाउ consolidated account statement. Yes, this is very important. CAS, consolidated.
अब ये क्या है कि अभी क्या हो रहा है कि मंथ में आपने क्या खरीदा क्या बेचा, दैट इज योर मंथली स्टेटमेंट। एक कंसोलिडेटेड आता है आपका कि अभी आपका कितना बैलेंस है। ये क्या होगा, कैलेंडर मंथ में हर 15 तारीख से पहले आपकी कंसोलिडेटेड भी आ जाएगी कि आपका आपने अभी आपकी 1200 यूनिट है, 120 यूनिट है, 2000 यूनिट है, 2500 यूनिट है, व्हाटएवर इट इज, नाउ इट विल बी गिवन टू यू एंड इन्वेस्टर्स आर आइडेंटिफाइड अक्रॉस द म्यूचुअल फंड बाय देयर पैन नंबर। नाउ फर्दरमोर देयर आर नो ट्रांजैक्शन इन फोलियो ड्यूरिंग द 6 मंथ्स, सीएस डिटेलिंग होल्डिंग ऑल अक्रॉस द म्यूचुअल फंड एट द एंड ऑफ एवरी 6 मंथ्स पीरियड। तो अगर आपका कोई 6 महीने में कोई ट्रांजैक्शन नहीं है तो 6 महीने बाद आपको ये मिल जाएगी कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट। ना म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर, अब हम लोगों ने पहले भी बात करा है, इसमें कोई डिटेल की बात नहीं है। एलिजिबिलिटी टू इन्वेस्ट, द फॉलोइंग कैटेगरीज आर एलिजिबल टू इन्वेस्ट। इंडिविजुअल इन्वेस्टर कौन है, जो 18 साल से ऊपर का है, माइनर भी इन्वेस्ट कर सकता है, लेकिन उसमें दे आर नॉट लीगली एलिजिबल टू एंटर इनटू कॉन्ट्रैक्ट, दे नीड टू इन्वेस्ट थ्रू गार्जियन, वहां पे गार्जियन के थ्रू आएंगे। फिर हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली HUF, फैमिली मनी जिसमें हेड ऑफ द फैमिली करता है इन्वेस्ट ऑन बिहाफ ऑफ फैमिली। फिर NRI है, पीपल ऑफ इंडियन ओरिजिन है, उनके लिए फिर अलग अप्रूवल है। सो NRI एंड PIO who are working abroad, they are a family residing abroad are typically NRI who invest in India. Some Indians go to become citizens of foreign countries such as US, Canada, New Zealand. Since India did not permit dual citizenship, they needed to give up their Indian citizenship. So इनके लिए अलग rules हैं. So when they sell their, इसमें क्या है? They need to provide their PIO card, OCI card, overseas citizenship. These are ये सारे cards हैं. When they sell their investment, they sell proceeds can be transferred abroad. Alternatively, they can invest on a non-repatriable basis, in which the proceeds from the sale of this investment cannot be remitted abroad. So, ये NRI के लिए अलग क्लॉज हो गए, आपको इसमें ज्यादा कोई डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। फॉरेन इन्वेस्टर, देन देयर आर फॉरेन इन्वेस्टर्स। फॉरेन इन्वेस्टर्स जो हैं दो तरीके से रूट में आते हैं, दे कैन इन्वेस्ट इन म्यूचुअल इक्विटी स्कीम्स और म्यूचुअल फंड कंप्लीटिंग द KYC प्रोसेस। नाउ देयर आर नॉन इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स, अब ये तो थे इंडिविजुअल इन्वेस्टर, अब ये हुआ है नॉन इंडिविजुअल इन्वेस्टर। इसमें कौन कौन है, कंपनीज हैं, सोसाइटीज हैं, ट्रस्ट हैं, पार्टनरशिप फर्म्स हैं, एसोसिएशन ऑफ बॉडीज हैं, बैंक्स हैं, अदर म्यूचुअल फंड्स रजिस्टर्ड विद SEBI, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स, इंटरनेशनल मल्टीलेटरल एजेंसीज अप्रूव्ड बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, यूनिट्स एंड अदर एलिजिबल इंस्टीट्यूशंस, आर्मी इन्वेस्ट करना चाह रही है, नेवी, एयरफोर्स, जो भी, CSIR, यूनिवर्सिटीज एंड एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स हू मीट KYC रिक्वायरमेंट। सो इन इक्विटी एंड डेट, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट इन इक्विटी एंड डेट थ्रू टू रूट्स, एक है डायरेक्ट रूट, एक इनडायरेक्ट रूट। डायरेक्ट रूट इज होल्डिंग MF यूनिट्स इन DMAT एंड इनडायरेक्ट रूट इज होल्डिंग MF यूनिट्स वाया यूनिट कंफर्मेशन रिसिप्ट UCR। नाउ सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन ऑन एलिजिबिलिटी टू इन्वेस्ट, अब एलिजिबिलिटी के लिए सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन क्या होगा, बहुत सिंपल है। नाउ इंडिविजुअल इन्वेस्टर एलिजिबल टू इन्वेस्ट एट डिटेल अबव कैन इन्वेस्ट इन एनी म्यूचुअल फंड। नॉन इंडिविजुअल इन्वेस्टर एलिजिबल टू इन्वेस्ट एज डिटेल अबव कैन इन्वेस्ट इन म्यूचुअल फंड स्कीम। हाउएवर इन सम केसेस only specific classes of non-individual investors are permitted. For instance, jitne bhi guild scheme hai, which are open only for provident fund, superannuation, gratuity, pension, religious and charitable trust and ye, yahan pe. Therefore, it is good practice to check who can invest. Ab aap investor ho, to aapko ye zarur dekhna hai scheme information document mein ki eligible kaun investor, kaun invest kar sakta hai, kaun invest nahi kar sakta. Ab aage ye dono plan, ek direct ho gaya, regular plan. डायरेक्ट प्लान में तो आपका डिस्ट्रीब्यूटर नंबर आएगा ही नहीं, और रेगुलर प्लान में क्या आएगा, आपका ARN नंबर डलेगा, ठीक है, एंटरिंग द AMFI रजिस्ट्रेशन नंबर। नाउ यूनिट होल्डर इंफॉर्मेशन, अब यूनिट होल्डर की इंफॉर्मेशन, म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर कैन हैव अप टू 3 होल्डर्स, ये पहले क्वेश्चन आया है, 3 होल्डर हो सकते हैं, एक हो सकता है आप, एक आपका ज्वाइंट होल्डर, ठीक है, फर्स्ट होल्डर, देन आपका सेकंड होल्डर। नाउ ऑल द होल्डर्स मस्ट बी इन्वेस्टर एलिजिबल टू इन्वेस्ट इन म्यूचुअल फंड, द फोलियो इज क्रिएटेड इन द नेम ऑफ फर्स्ट होल्डर हु इज प्राइमरी, ऑल द बेनिफिट्स इन्वेस्टर्स इन्वेस्टमेंट सच एज डिविडेंड, रिविडेंड पेमेंट एंड देन टैक्स बेनिफिट्स विल गो टू फर्स्ट होल्डर। द इन्फॉर्मेशन टू बी प्रोवाइडेड इंक्लूड नेम, नेशनलिटी, आइडेंटिटी प्रूफ, KYC, सिग्नेचर ऑफ ऑल होल्डर्स, एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन एंड दिस। माइनर एज अ यूनिट होल्डर, अगर कोई यूनिट होल्डर माइनर है तो वो इन्वेस्ट नहीं कर सकता है, उसके वो अपने गार्जियन के बिहाफ पे इन्वेस्ट कर सकता है। तो यानी कि सब उस केस में क्या होगा, डेट ऑफ बर्थ ऑफ द माइनर हैज टू बी प्रोवाइडेड कि वो कब मेजर होगा, लेकिन और जो भी डिटेल लगेगी वो उसके गार्जियन की लगेगी, KYC, पैन, सिग्नेचर अटेस्टेड बाय द बैंकर ड्यूरिंग आवर अपडेट इन द फोलियो, किसका, गार्जियन का।
The guardian can no longer operate the folio and account will be frozen for the operation till the change of status of erstwhile minor is updated. Now, POA as a unit holder. अब POA क्या हुआ है? Power of attorney. कई बार ऐसा होता है आपका पोर्टफोलियो तो अभी छोटा होगा 10,000, 20,000, 50,000, 1,00,000, 2,00,000, 5,00,000. कई लोगों का पोर्टफोलियो होता है कि 5 करोड़ 10 करोड़ 20 करोड़ 50 करोड़. अब वहां पे वो क्या करेंगे? पावर ऑफ अटॉर्नी. जैसे आपने देखा होगा ट्रस्ट में पावर ऑफ अटॉर्नी देते हैं, पिक्चर्स में भी दिखाते हैं, मूवीज में भी दिखाते हैं. पावर ऑफ अटॉर्नी किसी और के पास चली जाती है. नाउ पावर ऑफ अटॉर्नी क्या है कि साइनिंग एग्रीमेंट, यानी कि कौन डिसीजन ले सकता है. रिक्वायर्स द पावर ऑफ अटॉर्नी होल्डर एंड इश्यूअर टू कंप्लाई विद KYC एंड PAN एंड सर्टिफाइड कॉपी ऑफ POA. आपने किसी को भी पावर ऑफ अटॉर्नी दे दी तो अब वो आपके बिहाफ पे ट्रांजैक्ट कर सकता है, लेकिन आपके पास पावर ऑफ अटॉर्नी होनी चाहिए. आपका KYC एंड अदर डॉक्यूमेंट तो लगेंगे. द ग्रांटर और इन्वेस्टर कैन कंटिन्यू टू ऑपरेट अकाउंट डिस्पाइट ग्रांटिंग POA. अब ऐसा नहीं है कि पावर ऑफ अटॉर्नी मैंने आपको दे दी तो मैं ऑपरेट नहीं कर सकता. आप भी ऑपरेट, मैं भी ऑपरेट कर सकता हूँ. पावर ऑफ अटॉर्नी होल्डर कैन कंडक्ट ऑल ट्रांजेक्शन एक्सेप्ट मेक और चेंज नॉमिनेशन. सिर्फ नॉमिनेशन चेंज नहीं करेगा, बाकी सारे ट्रांजेक्शन कर सकता. स्टेटस ऑफ होल्डर एंड मोड ऑफ होल्डिंग. नाउ अदर इन्फॉर्मेशन दैट हैज टू बी प्रोवाइडेड इंक्लूडिंग द स्टेटस ऑफ फर्स्ट होल्डर एज एन इंडिविजुअल और अब्लिक नॉन इंडिविजुअल मोड ऑफ होल्डिंग एंड ऑपरेटिंग अकाउंट एज सिंगल जॉइंट सर्वाइवर. द सिलेक्शन हैज टू बी मेड एट द टाइम ऑफ एप्लीकेशन एंड मे बी ऑल्टर्ड एट द पॉइंट ऑफ टाइम. नाउ KYC डिटेल्स. इसमें मेरे को आपको बताने की जरूरत नहीं है. KYC आपका पैन कार्ड, नेम एड्रेस एंड योर आइडेंटिटी. नाउ देयर इज अनदर रिक्वायरमेंट ऑफ कंप्लायंस कॉल्ड फैक्टा. ये फैक्टा बेसिकली क्यों चाहिए? फैक्टा है फॉरेन अकाउंट टैक्स कंप्लायंस एक्ट. आपने बाहर कितना पैसा भेजा, बाहर से आपको कितना पैसा रिसीव हुआ, ये फैक्टा कंप्लायंस आपको देना पड़ता है. फॉर एप्लीकेंट इंक्लूडिंग गार्जियंस हूज कंट्री ऑफ बर्थ, सिटीजनशिप, नेशनैलिटी, रेजिडेंसी अदर देन इंडिया, जो अंदर देन इंडिया से हैं, बाहर के पीपल ऑफ इंडियन ओरिजिन है, CIO है, कुछ और भी है ना, उनको फैक्टा देना पड़ेगा. फॉरन अकाउंट टैक्स कंप्लायंस एक्ट एंड कॉमन रिपो CRS, ये दोनों. तो वहां पे क्या है? प्लेस ऑफ बर्थ, वही नेम प्रूफ, एड्रेस प्रूफ, इनकम प्रूफ. Now, is the investor tax residency country other than India? Yes or no? If he has indicated all the countries in which investor is resident for tax purpose, कहाँ कहाँ पे वो resident है as a tax? Now, bank account details. It is mandatory for the investors to provide the bank account details of the first holder of portfolio in the application form. This include name of bank and all those things. Unit holders opting to hold the units. If the payout bank is different from the payout through which the payment for the purchase units were processed, then additional document to validate the payout account have to be provided. अगर आप किसी और बैंक में आप ट्रांजेक्शन किसी और बैंक से कर रहे हो, लेना किसी और में चाहते हो, तो वो आपको मेंशन करना पड़ेगा. नाउ चेंजेस अगर आपको कोई करने हैं इन दिस केस, सो आपको कैंसिल्ड चेक की कॉपी देनी पड़ेगी, सेल्फ अटेस्टेड कॉपी ऑफ बैंक पासबुक विद एंट्रीज नॉट ओल्डर देन 3 months और लेटर ऑन बैंक लेटर प्रोवाइडिंग द डिटेल्स ऑफ द अकाउंट. नाउ Dividends and redemption proceeds will be credited directly to the bank account via electronic modes of transfer, NEFT and CH facility. Now when we come to, now come to the investment details. Investor has to make the choice. मैंने आपको बताया था. Dividend reinvestment, dividend payout, dividend reinvestment and growth. आप कोई भी आप choice कर सकते हो. ये आपकी मर्जी है. Now unit holding option. अब यूनिट होल्डिंग ऑप्शन में क्या होता है? इन्वेस्टर हैज द ऑप्शन टू होल्ड द यूनिट्स इन फिजिकल मोड और डीमैट होल्ड. आपके पास एक पूरा का पूरा म्यूचुअल फंड का एक पेपर भी आ सकता है, या आप उसे आप डीमैट फॉर्म में भी रख सकते हो. इफ द यूनिट्स आर टू बी हेल्ड इन डीमैट फॉर्म देन द डिटेल्स ऑफ बेनिफिशियरी अकाउंट नेम एंड आईडी ऑफ द DP हैज टू बी प्रोवाइडेड. ठीक है, अब डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट का नेम डिटेल्स सब कुछ देना होगा. द नेम, मोड ऑफ होल्डिंग, पैन डिटेल्स, बैंक अकाउंट. फॉर एग्जाम्पल फॉर मी आई ऑपरेट विद डीमैट ICICI direct. तो मेरे को सारा ICICI direct के साथ ही है, मैं ज्यादा मतलब इधर उधर नहीं देखता. इन दैट केस द कॉपी ऑफ DP स्टेटमेंट हैज द कंपनी द एप्लीकेशन टू बी एबल टू वेरीफाई द डिटेल्स ऑफ द अकाउंट. तो वहीं से सारी चीज हो जाती है. इफ द इन्वेस्टर ऑप्ट्स टू होल्ड द यूनिट्स इन डीमेटलाइज्ड फॉर्म इन एक्जिस्टिंग डीमेट अकाउंट देन द एप्लीकेंट डिटेल्स प्रोवाइडिंग द एप्लीकेशन फॉर्म हैज टू बी सेम एज अपीयरिंग द डीमेट अकाउंट विद डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट. KYC मतलब सब कुछ सेम होना चाहिए. ऐसा ना हो कि आपका नाम डीमेट अकाउंट में अलग है, आप होल्ड कुछ और कर रहे हो, विल नॉट वर्क. नॉमिनेशन, सी नॉमिनेशन इज वो वाली बात जो आप खुदा नाखास्ता वाली बात होती है. इन केस ऑफ मिस हैपनिंग और व्हेन यू आर नॉट अवेलेबल ऑन दिस अर्थ,
Who will be the nominee? आपका पैसा किसको दिया जाएगा? आप तीन नॉमिनी लगा सकते हो. The applicant can make a nomination in favor of maximum three nominees. Indicate percent to each nominee. पहले को कितना परसेंटेज देना है, दूसरे को कितना देना है, थर्ड को कितना देना है. ओके, सो तीन नॉमिनी आप दे सकते हो. मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितना होगा, ये सिड और किम में होगा. सिड में आपने देखा कि पूरी डिटेल होती है, किम में इट इज द समरी स्टेटमेंट ऑफ सिड एंड साय. नाउ टिपिकली द लिमिट में बी हायर फॉर द इंडिविजुअल इन्वेस्टमेंट, इनिशियल इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड इनिशियल द पोर्टफोलियो, लोअर फॉर सब्सिक्वेंट परचेजेस. नाउ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन विद म्यूचुअल फंड, इनिशियल परचेज ऑफ म्यूचुअल फंड. इनिशियल परचेज ऑफ म्यूचुअल फंड में क्या होता है, इसको हम बोलते हैं NFO, जिसकी डिटेल मैं आपके साथ कर चुका हूँ शेयर. नाउ एप्लीकेशन फॉर्म आर अवेलेबल विद द ऑफिस ऑफ AMC. कहाँ कहाँ मिलेगा एप्लीकेशन फॉर्म? AMC डिस्ट्रीब्यूटर, इन्वेस्टमेंट सर्विस सेंटर, आप वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो. कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म है विद किम, ठीक है, ये आपको सब कुछ मिल सकता है. फॉर मी आई वुड रिकमेंड यू, और इफ यू आर एन इन्वेस्टर आई वुड रिकमेंड यू, यू कैन फॉलो योर डायरेक्टली योर बैंक अकाउंट. आजकल ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू, अपने बैंक अकाउंट के थ्रू आप कर सकते हो. एंड इफ यू आर ऑपरेटिंग विद योर डीमैट अकाउंट, परफेक्ट एंड वेल. सो इफ यू वॉन्ट यू कैन ओपन अ डीमैट अकाउंट विद ICICI डायरेक्ट ऑल्सो, एंड यू कैन ऑपरेट देयर. And anybody who is, if you are looking for operating or in, starting your DMAT with ICICI or anything like that, just let me know. I'll be sharing the details also. You can simply sign up with your details and you can open up your DMAT account, which I'll be leaving that. Anybody looking at the details, how to go up for signing up with ICICI Direct, just you can share your interest and I'll be letting you know. Or I can put in the link where you can directly go to ICICI Securities and you can open up your DMAT account. Now, the information provided in the application form used to create the investor record in portfolio fund. Additional purchases. See, additional purchases also same. कुछ नहीं करना है. If you already have a transaction going on, आपको एक folio number मिल जाता है, same folio number will be used. Once investor has a folio with a mutual fund, subsequent unit with the same mutual fund do not call for the full application form documentation. फिर आपको बार बार नहीं करना है कुछ. Only a transaction slip needs to be filled with the given folio number. बस उसी folio number पे आपका सारी यूनिट्स एड ऑन होती चली जाएंगी, सबमिटेड विद द रिक्वायर्ड पेमेंट. नाउ ये ओपन एंडेड स्कीम्स में हुआ, फ्रेश परचेजेस में हुआ. मोस्ट म्यूचुअल फंड सेंड अ ट्रांजैक्शन स्लिप विद द इन्वेस्टर, ऑल्टरनेटिव ब्लैंक ट्रांजैक्शन स्लिप विदाउट रीप्रिंटेड पोर्टफोलियो विच इज अवेलेबल टू ब्रांचेस ऑफ AMC डिस्ट्रीब्यूटर ISC डाउनलोडेबल फ्रॉम इंटरनेट. नाउ रीपर्चेज ऑफ द यूनिट, ये हुआ आपका फ्रेश परचेज, एडिशनल परचेज. एक वो आपका रीपर्चेज. रीपर्चेज नॉर्मली क्या होता है कि आप SIP के फॉर्म में रीपर्चेज कर सकते हो. इन द ओपन एंडेड स्कीम द इन्वेस्टर कैन ऑफर द यूनिट्स ऑफ रीपर्चेज टू म्यूचुअल फंड. द ट्रांजेक्शन स्लिप नीड टू बी फिल्ड आउट टू द अफेक्ट द रीपर्चेज. सो यहाँ पे क्या है, कट ऑफ टाइम. द रीपर्चेज प्राइस इज एप्लीकेबल अंडर द कट ऑफ टाइम लेस एग्जिट लोड. अगर कोई एग्जिट लोड है तो वो माइनस होगा. कट ऑफ टाइम पे, कट ऑफ टाइम जो भी 230 है, क्या है, जो भी उस समय जो रेट चल रहा होगा वो आपको मिल जाएगा. If investor has specified the repurchase amount, then the amount divided by repurchase price would be number of units that will be reduced from his portfolio. अगर आपने बोला है कि मेरे को just 2000 rupees का ही होना चाहिए, तो फिर आपका जो भी NAV का डेट, जो भी NAV अमाउंट होगा उससे डिवाइड करके उतनी यूनिट्स आपको दे दी जाएंगे. If the investor has specified the number of units, अगर आप कहते हो कि मुझे 100 units दे दी जाए, तो जो भी NAV होगी multiplied by number of units कट ऑफ टाइम पे वो आपको मिल जाएगी. Units will be redeemed on first in first out basis, FIFO. So it is first in first out. ऐसा नहीं है कि last में. The redemption request can be made physically by submitting the duly filled transaction slip. So you can do it physically also and you can do it online also. The units held in DMAT form have to be redeemed through depository participant. The investor has to submit the duly filled complete redemption form. After verification, DP will electronically execute the redemption request. ओके, विच विल बी फॉरवर्डेड टू AMC/RTA. तो कहने का मतलब क्या है कि अगर आपकी कोई रिडेम्पशन रिक्वेस्ट आती है तो वो मेरी रिडेम्पशन रिक्वेस्ट कहाँ जाती है, पहले मेरे डिपॉजिटरी की तरफ से चली जाती है. फॉर एग्जाम्पल फ्रॉम मी माई ICICI सिक्योरिटीज या समथिंग, वहां से वो AMC के पास जाएगी, AMC से RTA के पास जाएगी, फिर RTA से मेरी वो यूनिट डेबिट हो जाएंगी और जिसने वो यूनिट खरीदी होंगी उसके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगी. तो मेरे अकाउंट से डेबिट हो जाएंगी डिपॉजिटरी के पास. So units held in DMAT account can also be redeemed by placing the redemption order through stock broker. जैसे मैंने आपको बताया. Along with this, delivery instruction slip has to be submitted to the DP. So मैं ये सारा problem रखता ही नहीं हूँ.
I normally go with the route of simply going with just selling, putting the button of click button, sell option, buy option, sell option, that's it. Now you have option of switch. कई बार आप क्या कर सकते हो, switch भी कर सकते हो. Switch is a redemption from one scheme to another scheme. कई बार ऐसा होता है जैसे आप डेट फंड से इक्विटी में करना चाहते हो, इक्विटी से डेट में करना चाहते हो फ्रॉम द सेम एएमसी. दूसरी एएमसी में नहीं कर पाओगे, सेम एएमसी में कर पाओगे. पेमेंट मैकेनिज्म फॉर मल्टीपल म्यूचुअल फंड परचेजेस. पेमेंट फॉर म्यूचुअल फंड परचेज नीड टू बी मेड थ्रू बैंकिंग चैनल्स. नाउ ऑनलाइन ट्रांजेक्शंस में क्या है, इन्वेस्टर्स कैन कंडक्ट देयर म्यूचुअल फंड ट्रांजेक्शन ऑनलाइन. द इन्वेस्टर इज रिक्वायर्ड टू फिल इन द रिक्वायर्ड डिटेल्स. बेस्ड ऑन दिस इन्वेस्टर इज अलॉटेड अ यूजर नेम एंड पासवर्ड पिन. Username and password. This can be used by investor to make additional purchase units in mutual fund or to request repurchase of units. Digital payment mediums or electronic payment mediums are digital mode for making and receiving payment. जैसे मैंने आपको बताया digital mode में क्या है, buy 100 unit, मैंने buy का button click करा, मेरे bank account से 100 units के पैसे debit हो गए. Within 2 working days, T plus 2 days या T plus 3 days में मेरे पास value credit हो जाएगी, उतनी units मेरे account में add on हो जाएंगे. There is no issue of cash in the physical form and the payment cycle is completed online. Digital payments provide advantage of ease and speed of payment process. The safety of funds provide record of funds usage. So however, there is a risk of data theft and some of the modes of payment may be difficult for a person not comfortable with technology. Now, internet banking. So aap internet banking ke through bhi aap kar sakte ho. Aap NEFT kar sakte ho, IMPS kar sakte ho. Theek hai? Aap payments ke liye basically, receive ke liye bhi aapko aise hi mode milega. Before the money is remitted directly to the mutual fund, it is advisable to get the proper bank account details from AMC or distributor. This is very important. आप NACH mandate भी दे सकते हो. अगर आप physically bank में जाते हो तो आप वहां पे क्या कर सकते हो, आजकल हो गया NACH, National Automatic Clearing House. आपको एक NACH, let me show you the NACH mandate, किस तरीके का होता है. एक छोटा सा आपको एक इमेज होती है उसको, ये दिस इज कॉल्ड NACH मैंडेट. आपको इस तरीके का NACH मैंडेट फिल करना पड़ता है अपने बैंक के साथ, ये नेशनल देखिए पेमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया. यहाँ पे क्या है, आपके बैंक से कौन सा अकाउंट है, सेविंग अकाउंट है, करंट अकाउंट है, कितना डेबिट होना, लीगल अकाउंट नंबर, IFSC, ये कितना पीरियड कितना रहेगा, मंथली करना है, बाय मंथली करना है, क्वार्टरली करना है, एंड देन हाफ ईयरली, जब भी प्रेजेंट होगा तब, कब से शुरुआत होगा, कब तक, ये सिग्नेचर, एवरीथिंग. नाउ दिस इज NACH मैंडेट, नेशनल पेमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का ये पेमेंट मैंडेट है. इसके बाद अब आपका कुछ नहीं चाहिए. ये पेमेंट कॉर्पोरेशन, ये पेमेंट मैंडेट के बाद सिर्फ आपके अकाउंट से पैसा कटता रहेगा, नो मोर, नथिंग इज रिक्वायर्ड. नाउ दिस इज अ फील्ड NACH मैंडेट. डीएसपी ब्लैक रॉक फंड में देखो आप NACH मैंडेट, 25,000 रुपये डेबिट हो रहे हैं, 31 दिसंबर 2099 तक डेबिट होंगे. यहाँ पे सिग्नेचर होगा आपका, देन यू हैव योर IFSC बैंक, योर बैंक कोड, देन यू हैव योर अदर कोड, IFSC कोड, ऑल दोस कोड्स, डेट, करंट सेविंग्स, MICR, बैंक अकाउंट नंबर, बैंक, IFSC अमाउंट, देन इट इज फर्स्ट सिग्नेचर. इफ ज्वाइंट होल्डर है, फर्स्ट सिग्नेचर से वर्कआउट हो जाएगा. योर सिग्नेचर एज पर योर बैंक अकाउंट, फोलियो नंबर, एप्लीकेशन नंबर, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी. यू कैन डू दिस बाय फिजिकल फॉर्म NACH, और आप डिजिटल भी कर सकते हो लाइक आई डू द डिजिटल. If there is anything coming, okay, maybe I'll find out. Like what the way I'm doing it in my accounts, sometime I'll be able to tell you or show you live, like how easy is it. You can transact it over anything now these days. Without demat account you can also do it, not an issue.
Now, let's come to the other part of the story. Now, M-banking. There is another option called mobile banking. आजकल आप पेटीएम के थ्रू मोबाइल बैंकिंग के थ्रू आप डीमैट फंड्स अपने खरीद सकते हो. मैंने आपको पहले बताया स्टॉक एक्सचेंज पे प्लेटफॉर्म है बीएससी पे. व्हाट इज द बीएससी प्लेटफॉर्म नेम जहां पे आप म्यूचुअल फंड कर परचेज कर सकते हो. एंड एनएससी का क्या है? यस, बीएससी एंड एनएससी पे क्या नेम है जहां पे आप परचेज कर सकते हो म्यूचुअल फंड? व्हाट इज द ट्रेड अकाउंट नेम ऑफ दैट? Or what? That is BSE Star and NSEMF2. Now, Unified Payment Service, UPI. UPI के थ्रू भी आप भीम ऐप के थ्रू आप आज की डेट में म्यूचुअल फंड परचेज सेल कर सकते हो. पेमेंट यहाँ आपके अकाउंट से डेबिट हो जाएगा और जो वर्चुअल पेमेंट एड्रेस है वहां पहुंच जाएगा. एप्लीकेशन सपोर्टेड बाय ब्लॉक्ड अकाउंट, ये जो मैंने बताया था एप्लीकेशन ASBA, एप्लीकेशन सपोर्टेड बाय ब्लॉक्ड अकाउंट. ये ASBA हमें तब चाहिए होता है जब कोई नया ओपन ऑफर आता है या फिर आप किसी शेयर में जब आप उसके आईपीओ में पैसा लगाते हो वहां पे एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. सो दैट इज यहाँ पे एक एनएफओ पे हमारे को जरूरत पड़ती है. आपके अकाउंट से उतना पैसा जितने दिन के लिए जब तक वो लिस्ट नहीं हो जाता स्टॉक मार्केट में, जब तक वो सेकेंडरी मार्केट में लिस्ट नहीं हो जाता है आपका फंड, तब तक आपका पैसा आपके अकाउंट में ब्लॉक रहेगा. जिस दिन आपके अकाउंट में यूनिट आपको अलॉट भी कर दी जाएंगी एंड देन जिस दिन लिस्ट हो जाएगा आप उसको लिस्टिंग गेन वगैरह या जो भी आप उसके बाद तो फिर ओपन. Then Aadhaar enabled payment service. Now these days another Aadhaar enabled payment service भी आ गई, allows bank to transaction using the Aadhaar number. आप अपने Aadhaar number से भी transact कर सकते हो using your fingerprint and all. Then national unified USSD platform. अभी USSD भी हो गया platform. आप *99 करके भी phone के ऊपर *99 hash करेंगे तो आपके bank account की details खुल जाएंगी. उसमें आपके कौन से bank में क्या है. Then *99 very less people do this. At least I do not do this. कार्ड्स का आपको पता ही है, डेबिट कार्ड के थ्रू, क्रेडिट कार्ड के थ्रू, पॉइंट ऑफ सेल पे आप एटीएम मशीन के थ्रू भी आप म्यूचुअल फंड खरीद सकते हो. डेबिट कार्ड ऑनलाइन से भी कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड से कर सकते हो. नाउ ठीक है, भाई इसमें एक ही ड्रॉबैक है कि आपके ऊपर एक चार्ज लग सकता है जो छोटा सा, जो ट्रांजेक्शन चार्ज हो क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड में. बाकी फिर आपकी ई वॉलेट है, ई वॉलेट पे भी आप कर सकते हो. जैसे पेटीएम वॉलेट है आप उससे भी खरीद सकते हो. देन यू हैव योर पे यू मनी, then you have your wallet Amazon Pay, then you have your different wallets. So जो जो available wallets हैं हमारे पास उन wallets से भी हम लोग maximum limit है 50,000 जितना आप एक wallet से use कर सकते हो. The use of e-wallet is subject to certain conditions. Maximum 50,000 would be an umbrella limit for investors, investor through e-wallet. तो अगर आप e-wallet से invest कर रहे हो तो maximum 50,000 ही कर सकते हो. So one time mandate. एक OTM होता है, जैसे आपका वन टाइम पासवर्ड होता है ऐसे वन टाइम मैंडेट होता है. ये NSEH में हो सकता है. वन टाइम मैंडेट पेमेंट फैसिलिटी, पेमेंट इन्वेस्टर्स कैन यूज टू ऑथराइज द बैंक टू प्रोसेस डेबिट टू देयर स्पेसिफिक अकाउंट रेज्ड बाय स्पेसिफाइड म्यूचुअल फंड फॉर परचेज ऑफ यूनिट्स. डेबिट्स कैन हैपन थ्रू NSEH. तो आपने एक बार पेमेंट मैंडेट दिया, अब वो जब तक भी आपने बोला 12 बार, 6 बार, 1 टाइम, 2 टाइम, 12 टाइम्स या फिर लाइफ टाइम, इट इज जस्ट वन टाइम OTM. लाइक योर OTP, OTP इज योर वन टाइम पासवर्ड, दिस इज योर वन टाइम पेमेंट मैंडेट. तो वन टाइम मैंडेट, पेमेंट डन. अब जब तक आप उसको कैंसिल नहीं करोगे, आप NSEH को अपने कैंसिल नहीं कराओगे इन फिजिकल फॉर्म और डिजिटल फॉर्म, वट एवर इट इज, इट वो ऑटोमेटिक पेमेंट आपकी होती ही रहेगी. OTM मैंडेट इज एट द फोलियो लेवल. अदर पेमेंट ऑप्शन, आप म्यूचुअल फंड खरीदने आपको पेमेंट चेक से भी खरीद सकते हो, डिमांड ड्राफ्ट से भी खरीद सकते हो. दीज आर ऑल्सो अवेलेबल. Checks and checks are signed by the account holder. DD bank के through available होता है. NRI PIO application need to be accompanied by check. अगर आप NRI हैं और PIO हैं, the application need to be accompanied by check drawn on NRO, NRE, FCNR for non-repatriable investment. The payment instrument would need to be local check, should be drawn on local bank. If it is drawn on outstation bank, then the bank would offer the facility at par payment in location. तो एट पार पेमेंट, आपका बैंक के जो पेमेंट है वो एट पार होना चाहिए. ऐसा ना हो कि आपने मेरे को चेन्नई का बैंक का अकाउंट दिया है, वो बैंक में ये फैसिलिटी होनी चाहिए. वैसे तो अब सभी जगह बैंक एट पार पेमेंट हो गया, उस पर चेक्स पे पहले लिखा भी रहता है पेमेंट एट पार अवेलेबल एट ऑल ब्रांचेस. पहले ऐसा होता था कि अलग अलग ब्रांचेस में अलग अलग पेमेंट मिलता था,
अभी क्या है एट एट पार, और लिखा भी रहता है पेमेंट अवेलेबल एट पार या ऑन पार एट पार ऑल ब्रांचेस. सो द पेमेंट इंस्ट्रूमेंट शुड नॉट बी पोस्ट डेटेड. अब ऐसा ना हो कि आपने अभी अगर आपने एस आई पी लगाई है आपने 6 महीने बाद का चेक दे दिया. सो 3 months से बाद का जो चेक होता है चेक डेट शुड नॉट बी मोर देन 3 months ओल्डर देन द डेट ऑन विच चेक इज टू बी बैंक्ड. 3 months से बाद का चेक होगा तो वो स्टेल चेक माना जाता है, दैट इज अ स्टेल चेक, दैट इज रॉटन चेक, किसी काम का नहीं. थर्ड पार्टी चेक्स आर नॉट एक्सेप्टेड एक्सेप्ट इन स्पेशल केसेस, कोई थर्ड पार्टी चेक नहीं होगा. नाउ कुछ केसेस में थर्ड पार्टी चेक लग सकता है, जैसे पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स, रिलेटेड पर्सन. अब यहाँ पे क्योंकि उसका चेक तो होगा नहीं माइनर का, तो यहाँ पे पेरेंट का चेक लगेगा. एम्प्लॉयर अगर कोई पेमेंट कर रहा है एम्प्लॉय के बिहाफ पे पेरोल डिडक्शन के लिए, तो वहां पे आपका थर्ड पार्टी चेक लग गया. पेमेंट बाय एएमसी टू एम्प्लॉयर डिस्ट्रीब्यूटर, अब एएमसी जो है आपके बिहाफ पे पेमेंट कर रही है, आपको डिस्ट्रीब्यूटर का पेमेंट करना है, तो वो आपका चेक तो लगाएगी नहीं, वो तो अपना ही चेक लगाएगी, और दिस इज थर्ड पार्टी. नाउ कैश पेमेंट्स, अभी कैश पेमेंट्स की भी हमने लिमिट कर दिया है. म्यूचुअल फंड में अगर आप एक साल में कैश पेमेंट 50,000 से ज्यादा का इन्वेस्टमेंट आप नहीं कर सकते इन अ फाइनेंशियल ईयर, दिस इज एज पर द एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट. यानी कि मनी लॉन्ड्रिंग में नहीं आ पाए और आप 50,000 रुपए तक का कैश में इन्वेस्ट कर सकते हो म्यूचुअल फंड में, उससे ऊपर आपका कैश में अमाउंट जाएगा ही नहीं, क्योंकि आपका पैन और बैंक अकाउंट सब कोट होता है. So although the investment can be made in cash, repayment in the form of redemption dividend can only be made through bank. आप भले ही कैश में 50,000 रुपए लगा लो लेकिन पेमेंट तो आपको बैंक नहीं होगा. Apart from above mentioned exception, all small investor application money need to be come through normal banking channel. Instrument or payment mode that are not accepted by payment, including stock, invest, postal order, money order, outstation check. ठीक है. AMC may also use instrument for payment of for payments such as RTGS, NEFT, IMPS, direct credit. कुछ भी कर सकती है. Allowed by the RBI from time to time for the payment including refund to the unit holder in addition to the check, demand draft or dividend warrant. आपने मान लेते किसी रीजन से आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हुई तो आपको जो AMC, RTGS, NEFT, IMPS, डायरेक्ट क्रेडिट कुछ भी कर सकती है जो भी RBI अलाउ करता है. पेमेंट मैकेनिज्म फॉर रीपर्चेस ऑफ यूनिट. अब आप रीपर्चेस अगर करना चाहते हो, दोबारा से और कुछ यूनिट खरीदना चाहते हो, चेक के थ्रू खरीद सकते हो. इलेक्ट्रॉनिक मोड है, सेम चीज रिपीट हो रही है. इंस्टेंट एक्सेस फैसिलिटी है. Instant access facilities, credit, IAF facility, credit retention process, bank account invest on the same day. तो ये क्या है? Same day bank account में credit भी आप मंगा सकते हो. MF, AMCs can offer instant access facility only in liquid schemes. The monetary limit under this is 50,000 or 90% latest value of investment. तो 50,000 रुपए तक ही instant access facility आप दे सकते हो इसमें, लेकिन liquid schemes में. The limit is applicable per day per scheme. 50,000 रुपए per day. Now let's talk about cut off time. अभी क्या है कट ऑफ टाइम? अभी 3 PM आ गया है इक्विटी के लिए, लिक्विड के लिए 1:30. यानी कि जब आप इक्विटी और इक्विटी रिलेटेड है जो पहले 2:30 था, नाउ दिस इज 3 PM. 3 PM तक आपका कोई, अभी जैसे 2:30 हुआ है, अभी भी आप अगले 29 मिनट्स तक अगर आपका पैसा जमा हो जाता है म्यूचुअल फंड के पास, AMC के पास, तो आपकी जो भी 3 PM की कट ऑफ टाइम होगी NAV का, जो भी अमाउंट होगी, वो आपको उस रेट पे NAV आपके अकाउंट में इश्यू हो जाएगी. 3 बजे के बाद अगर आपका पैसा रिसीव होता है तो नेक्स्ट डे की जो NAV होगी वो आपको मिलेगी. गॉट इट? सो कट ऑफ टाइम मनी लिक्विड फंड के केस में 1:30. नाउ इक्विटी ओरिएंटेड फंड्स 3 PM. लिक्विड फंड रिडेम्पशन एंड स्विच. लिक्विड फंड अगर आप परचेज कर रहे हो तो 1:30 है, रिडेम्पशन क्या है 3 PM. सो इन जनरल यू कैन टेक इट एज 3 PM. ये क्वेश्चन जनरली वैसे आता नहीं है. नाउ दीज आर द केसेस एक्सप्लेन्ड बिलो. अब अज्यूम देयर इन अ पर्टिकुलर वीक, मंडे, वेंसडे, थर्सडे, फ्राइडे आर बिजनेस डेज. सो मंडे, वेंसडे, थर्सडे, फ्राइडे बिजनेस डेज, वेदर ऑल अदर डेज आर नॉन बिजनेस डेज. संडे नॉन बिजनेस डे है, मंडे बिजनेस, ट्यूजडे नॉन बिजनेस, देन बिजनेस, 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 नॉन बिजनेस. सो सैटरडे एंड ट्यूजडे आर नॉन बिजनेस, सैटरडे, ट्यूजडे, मंडे आर नॉन बिजनेस डेज, जस्ट एन एग्जाम्पल. ऐसा होता नहीं. तो नाउ इसमें क्या होगा? An investor submit an application on Monday to buy the unit equity mutual fund. 3 lakh rupees के लिए उसने दिया. If the application is made on Monday, the funds get realized on Wednesday. अब Monday उसने application लगाई, fund खाते में, जो bank के खाते में AMC के पहुंचते हैं Wednesday. ठीक है, before the cut off time.
If the funds are realized and available for the realization Wednesday by 5 p.m., then it will be Thursday NAV. अब 3 बजे से पहले अगर जब सबमिट हो गया तो उसको तो सेम डे मिल जाएगा. अब 5 बजे आया तो थर्सडे की एनएवी मिलेगी. नाउ इफ द एप्लीकेशन इज मेड ऑन मंडे एंड द फंड गेट यूटिलाइज्ड बाय 1 पीएम, क्योंकि यहां पे 1:30 कट ऑफ टाइम है, तो इसको आपको किसकी एनएवी मिल जाएगी ऑन द मंडे, इट विल बी संडेज एनएवी. आपको संडे की एनएवी मिल जाएगी, एक दिन पुरानी एनएवी. इफ इट गेट रियलाइज बाय 3 पीएम ऑन मंडे, अगर ये 3 पीएम पे रियलाइज होता है आपका पैसा, इट विल बी ट्यूजडेज एनएवी, नेक्स्ट डे एनएवी, क्योंकि कट ऑफ टाइम निकल चुका है. कट ऑफ टाइम से पहले लास्ट डे एनएवी, कट ऑफ टाइम के बाद नेक्स्ट डे एनएवी. नाउ रिडेम्पशन, इफ द एप्लीकेशन सबमिटेड बिफोर द कट ऑफ टाइम, रिडेम्पशन वुड बी मेड प्रोसेस द मंडेज एनएवी. हाउएवर द एप्लीकेशन सबमिटेड आफ्टर कट ऑफ टाइम, नेक्स्ट डे एनएवी, दैट इज वेडनेसडे, क्योंकि ट्यूजडे यहाँ पे क्या है, वी ऑफ है, बिजनेस ऑफ. जस्ट एन एग्जाम्पल, रिडेम्पशन फ्रॉम लिक्विड फंड. अब लिक्विड फंड में क्या हुआ, मंडे को सबमिट हुआ कट ऑफ टाइम, बिफोर द कट ऑफ टाइम रिडेम्पशन, रिडेम्पशन किसका लगेगा, संडे का. हाउएवर द एप्लीकेशन सबमिटेड आफ्टर कट ऑफ टाइम, द एप्लीकेशन किसका लगेगा, आपको जो पैसा मिलेगा वो वेडनेसडे को, वेडनेसडे की एनएवी का पैसा मिलेगा. क्यों, क्योंकि ट्यूजडे नॉन बिजनेस डे है ना. टाइम स्टैम्पिंग, ये मैंने पहले भी बताया आपको, टाइम स्टैम्पिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. टाइम स्टैम्पिंग इज नथिंग बट जिस समय आपकी म्यूचुअल फंड रिक्वेस्ट प्रोसेस हो रही है उस समय टाइम स्टैम्पिंग हो जाती है, कितने बजे क्या हुआ. कितने बजे ट्रांजेक्शन कंप्लीट हुआ, Let me see if I can show you time stamping. यहां पे क्या होगा कि आपकी टाइम स्टैम्पिंग हो जाएगी, टाइम शो होगा. If there is any, हाँ ये ओके, तो बहुत पुराना है, दिस इज 1994, दिस इज नॉट दैट वी वांट. नाउ लेट्स चेक दिस. हियर आल्सो टाइम स्टैम्पिंग इज नॉट देयर, डेट इज देयर बट मे बी इट इज हाइडेड, उसको हिडन किया गया है. जस्ट ओके, no problem, I'll be sharing with you later maybe if I get time. So time stamping is done, जहां पे जो भी यूनिट आपकी प्रोसीड हो रही है वहां पे आपको कितने बजे ट्रांजेक्शन एग्जीक्यूट हुई वो बिल्कुल लिखा होता है. The precision in setting cut off timing makes sense only if there is a foolproof mechanism for capturing time. क्योंकि यहाँ पे आपकी 2:59 पे, 2:59 पे अगर आपकी आपका पैसा रियलाइज हो गया तो आपको यूनिट लास्ट बिजनेस डे की मिल जाएगी, गेटिंग माय पॉइंट. और वही अगर आपका 301 हो गया, 301, अब आपको नेक्स्ट बिजनेस डे की मिलेगी. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू, दिस इज ऑल अबाउट टाइम स्टैम्प. सो द केवाईसी रिक्वायरमेंट फॉर म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर, नेम प्रूफ, एड्रेस प्रूफ, आधार प्रूफ. नाउ केवाईसी डॉक्यूमेंट्स, पैन कार्ड. इन सर्टन केसेस ये एग्जेम्पशन मिलता है, किसको मिलता है, इन केस ऑफ ट्रांजेक्शन अंडरटेकन बिहाफ ऑफ सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट एंड बाय ऑफिशियल अपॉइंटेड बाय कोर्ट. अभी कोई स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट म्यूचुअल फंड परचेज कर रही है तो वहां पे आपको पैन कार्ड तो होगा नहीं अभी, या फिर कोर्ट के. तो इन्वेस्टर इज सेटिंग इन स्टेट ऑफ सिक्किम, सिक्किम के इन्वेस्टर्स को ये एग्जेम्प्टेड है पैन कार्ड. यूएन एंटिटीज, इन्वेस्टमेंट्स इन म्यूचुअल फंड अप टू 50,000 पर इन्वेस्टर एवरी ईयर. 50,000 रुपए तक का आप पैन कार्ड इन्वेस्टमेंट, आपको पैन कार्ड की जरूरत नहीं है ना. देन प्रूफ ऑफ एड्रेस आपको देना ही देना है. देन केवाईसी रजिस्ट्रेशन एजेंसी. अब केवाईसी रजिस्ट्रेशन एजेंसी क्या है, आपकी सेंट्रलाइज केवाईसी रजिस्ट्रेशन एजेंसी, केवाईआरए, जो मैंने आपको बताया.
Based on the completion of KYC process with one capital market intermediary, investor can invest across capital market. KYC registration SNC facilitate the centralized KYC process. Yes, centralized KYC process karti hai. Once a capital market intermediary is performed in-person verification of an investor and other document required in place, then the intermediary upload the investor data to the KRA. And KYC is valid across capital market. So SEBI ke circular ke according, uniform KYC norms are prescribed on a standard opening form. Now, there is a KYC template finalized by CERSAI. When a customer submit KYC identifier to reporting authority, then such reporting entity shall download the KYC records on CKYC. There is a change in information. Now, the KYC identifier shall not require a customer to submit the document again. Usko dubara submit nahi karne. Agar if there is a change in information, the customer has existing in records of the central KYC registry, the current address of the client is required to be verified. But in any cases, mein hum log, agar change hai to. The reporting entity considered it necessary in order to verify the identity or address of the client or to perform enhanced due diligence or to build an appropriate risk profile of the client. So, ye kuch areas hain jahan pe aap dobara submit aapko karne ki zarurat pad sakti hai. Agar aapka key information mein koi change hai, address mein aapko koi change hai jiska verification pehle ho chuka hai. Now, KYC status through eKYC. Abhi ye kya hai? Physical KYC hai. Abhi eKYC bhi aap karwa sakte ho, electronic KYC. In consultation with UIDAI and the market participant, eKYC was launched by UIDAI, also been accepted valid across KYC verification. आज आपका जो आधार कार्ड है वो क्या है बेसिकली आपका eKYC, क्योंकि वहां पे आपके फिंगरप्रिंट और ये सारी चीजें फिजिकल वेरिफिकेशन आपका हो चुका है, तो आपका आधार कार्ड आपके eKYC का काम करता है, इलेक्ट्रॉनिक KYC, इलेक्ट्रॉनिक नो योर कस्टमर. ठीक है. एंटिटीज इन सिक्योरिटी मार्केट एज मे बी नोटिफाइड सेंट्रल गवर्नमेंट शैल बी अलाउड टू अंडरटेक आधार ऑथेंटिकेशन. So these entities would be registered with UIDI as KYC registration agency and shall allow SEBI registered mutual fund distributor to undertake the Aadhaar authentication for the clients for the purpose of KYC through them. Now, SEBI registered intermediaries, mutual fund distributor want to undertake Aadhaar authentication services. Aba mutual fund distributor, aap Aadhaar authentication services ko bhi lena chahte ho through KUA. Okay. Now, KYC user agency shall enter into agreement with one KUA and get themselves registered with UIDI as sub KUA. So, agreement in this regard shall be prescribed by UIDI. Now, KYC through intermediary. Ab KYC agar aap kisi intermediary ke through kara rahe ho, where the investors choose to hold the units in demat form or applicant who choose to invest through stock exchange infrastructure, KYC performed by the depository participant will be considered in compliance with KYC norms. Additional details of investor, namely occupation, gross annual income, net worth and politically exposed status are also captured. Centralized KRA has made KYC process simpler for investors. Now KYC process. KYC process hai kya? Requisite form has to be filled with supporting documents, identity and address proof. The investor can provide a true copy attested by notary. Original document of identity and address proof are returned to the investor after verification. Intermediaries above mentioned are also authorized to perform in-person verification, the name, designation or organization of the person, and IPV, in-person verification by scheduled commercial bank. So this is physical KYC. Now, once this process is completed, details are uploaded on KRA, the KYC is complete. The investor shall not need any other KYC for detailing in any part of security market. Similarly, in event of change of address or any other information, mutual fund investor need to fill the standard form and follow the prescribed process. Now, SEBI ने थोड़ा सा KYC norm को ease किया है by enabling online KYC. अब online KYC क्या है? Aadhaar based KYC again. Use of technology. SEBI has enabled the use of e-sign, DigiLocker and electronic signature. आप e-sign कर सकते हो, DigiLocker का use कर सकते हो, electronic signature कर सकते हो. Now, the process involve investor visiting the app. आप किसी app पे जाके कर सकते हो e-KYC. और ऑनलाइन वेबसाइट और रजिस्टर्ड इंटरमीडियरी जहां पे आप अपने नेम, फोटोग्राफ, एड्रेस, पैन, कैंसिल चेक, ये सारी चीजें अपलोड कर सकते हो थ्रू ई साइन. दिस इज देन वेरीफाइड थ्रू वेरियस मींस, मोबाइल नंबर एंड ईमेल पर वेरीफाइड थ्रू ओटीपी. आपका मोबाइल नंबर भी ओटीपी से वेरीफाई हो जाता है ईमेल नंबर और दी अदर वेरीफिएबल मैकेनिज्म. आधार नंबर इज वेरीफाइड थ्रू यूआईडीआई, आपका आधार यूआईडीआई से वेरीफाई होगा. पैन इज वेरीफाइड थ्रू ऑनलाइन टैक्स बेस. बैंकिंग अकाउंट सिस्टम इज वेरीफाइड थ्रू पेनी ड्रॉप मैकेनिज्म और सम अदर मैकेनिज्म एपीआई. तो आपका बैंक अकाउंट भी आजकल ओटीपी से हो जाता है.
बैंक का ओटीपी आ जाता है, यानी कि आपका बैंक भी वेरीफाई हो गया। तो सारा सब कुछ कैसा हो जाता है आपका, ई के वाई सी। नाउ केवाईसी फॉर माइनर, माइनर के केस में क्या है, माइनर की डिटेल सबमिट करेंगे और गार्जियन का एड्रेस एंड एज प्रूफ एंड एवरीथिंग प्रूफ। केवाईसी फॉर पावर ऑफ अटॉर्नी, अब पावर ऑफ अटॉर्नी के केस में क्या करना है, आपको अपनी कंप्लायंस तो देनी देनी है, लेकिन जिसके पास आप पावर ऑफ अटॉर्नी दे रहे हो उसको भी आपको आप केवाईसी डिटेल्स दोगे। नाउ एनआरआई के केस में, फॉर एनआरआई पैन इज सोल आइडेंटिफिकेशन नंबर फॉर केवाईसी, आपका पैन नंबर होना चाहिए। सॉफ्ट कॉपी ऑफ पासपोर्ट, पीआईओ, ओवरसीज एड्रेस इज मैंडेटरी। एडिशनल इन्वेस्टमेंट रिक्वायरमेंट फॉर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, अब दो तरीके के इन्वेस्टर्स, अब तो ओवरसीज भी हो गया, उसमें भी इंस्टीट्यूशनल भी हो सकते हैं ना, कुछ लोग इंस्टीट्यूशन के थ्रू पैसा लगा रहे हैं ना। एडिशनल रिक्वायरमेंट क्या है, एलिजिबिलिटी फॉर इन्वेस्टिंग इंस्टीट्यूशन टू इन्वेस्ट, फॉर इंस्टेंस कंपनी ट्रस्ट इज एलिजिबल टू इन्वेस्ट अंडर द लॉज ऑफ कंट्री, बट द कंपनी ओन कॉर्पोरेशन, आपके मेमोरेंडम आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन और ट्रस्ट डीड आपको सबमिट करनी पड़ेगी, ठीक है। The company trust cannot itself its incorporation document do not provide the investment of this type. Similarly, in some state permission of charity commission is necessary. तो अलग अलग जगह अलग अलग रिक्वायरमेंट है, इसकी डिटेल में आपको बहुत ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है। Authorization for investing institution is must. Now, are you with me, each one of you? With me? Now, authorization for official to sign the documents on behalf of investing institution. So again, is provided for the board of resolution. और यहाँ पे क्या है, नॉन इंडिविजुअल इन्वेस्टर है तो बोर्ड के थ्रू तो पास होगा ही होगा। इन केस ऑफ अदर नॉन इंडिविजुअल इन्वेस्टर, टू द लिस्ट ऑफ ऑथराइज्ड सिग्नेटरीज मस्ट बी रिक्वायर्ड। सेबी हैज मैंडेटेड दैट इन्वेस्टर अदर देन इंडिविजुअल हैव टू प्रोवाइड डिटेल्स ऑफ अल्टीमेट बेनिफिशियल ऑनर। जो इंडिविजुअल्स नहीं है वहां पे अल्टीमेट बेनिफिशियल ऑनर कौन है, यानी कि अल्टीमेटली कौन ऑनर रहेगा। हैव ऑफ द इन्वेस्टमेंट सबमिट डॉक्यूमेंट टू एस्टैब्लिश देयर आइडेंटिटी ऑफ सच यूबीओ, ठीक है। एंड यू बी ऑफ द कंपनी इज वन ओन्स ओन और इज एंटाइटल्ड टू मोर देन 25% ऑफ द शेयर और प्रॉफिट्स, मोर देन 50% इन केस ऑफ पार्टनरशिप। नाउ लीगल इंफॉर्मेशन मैंडेटरी डिक्लेरेशन, एज अ पार्ट ऑफ क्लाइंट ड्यू डिलिजेंस अंडर द प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट, ऑल कैटेगरीज इन्वेस्टर्स ऑफ सेबी इंटरमीडिएट व्हिच इंक्लूड म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर कंपनी दैट इज लिस्टेड ऑन स्टॉक एक्सचेंज, verify the identity of person who has beneficially owned or controlled the security account. The POI of the ultimate business owner has a name, address, PAN card with the attested copy, and the UBO declaration form has to be submitted to the AMC oblique RTO. Now, the remaining part we will be covering very soon. That's all for now for the chapter number 9. Okay. This is all about the chapter number 9 when it comes to the investment. Now what we have done is we have completed this much. Now, we have completed new fund offer process, NFO pricing, allotment of mutual fund, content and periodicity of statement of account, mutual fund investor, application form, financial transaction mutual fund through online and physical, cutoff timing, KYC requirement, different type of systematic transactions. Now, we need to cover up this, different type of systematic transaction, systematic operational aspect of this, non-financial, special investor categories, and investor transactions and turnaround time. So there are 3-4 topics which are left in the chapter number 9, which we'll be covering in the next part. Okay. Thank you very much for being here. And this finishes the major part of our chapter number 9.